बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर कैंडिडेट्स, कैसे हैं आप सब? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। बहुत सारे कैंडिडेट्स मुझसे पूछ रहे हैं, सर आपने कल मैंने वीडियो बनाई थी ना अबाउट द शॉर्ट लिस्ट कि आपकी शॉर्ट लिस्ट लगेगी, आप यहाँ से रिज़ल्ट चेक कर सकते हो और आपको SMS भी आएगा लाइक दिस। बट बहुत सारे बच्चों ने जाके कल ही ना पाकिस्तान नेवी की ऐसे ऑफिशियल वेबसाइट ओपन की, पाकिस्तान नेवी, और ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके उन्होंने ना अपना आज ही जाके रिज़ल्ट चेक करना स्टार्ट कर दिया। यहाँ पे जाके रिज़ल्ट्स में जाके अपना रिज़ल्ट चेक करना स्टार्ट कर दिया, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उनको देखने में क्या मिला? रिकॉर्ड नॉट फाउंड, लाइक दिस, नो रिकॉर्ड फाउंड। बेटे अभी आपकी जो रिज़ल्ट है वो अपडेट नहीं हुआ वेबसाइट पे। मैंने आपको साथ में ये भी बोला था कि जब आपकी शॉर्ट लिस्ट लगेगी तो 1 महीने के बाद, आपके टेस्ट पास होने के, जब टेस्ट ख़त्म होंगे, अभी टेस्ट रिक्रूट हो रहे हैं, अभी टेस्टिंग सिस्टम चल रहा है, जब सबके टेस्ट ख़त्म हो जाएंगे ना, फिर 25 से 35 दिन के अंदर अंदर आपको मैं निशानी भी बता देता हूँ कि कैसे आप चेक कर सकोगे। देखो, आप जब वो अपनी पाकिस्तान नेवी की ऑफिशियल वेबसाइट पे आओगे ना, पाकिस्तान नेवी, जब आप पाकिस्तान नेवी की ऑफिशियल वेबसाइट पे आओगे ना, इस तरह से, तो आपको ये एक देखो ये चलती हुई नज़र आ रही होगी जिसमें आ रहा है फाइनल रिजल्ट ऑफ सिविलियंस। ये जो न्यूज़ की एक टैग लाइन चल रही है ना, इस पे भी आपको शो होगा। जैसे इन्होंने लिखा है रिजल्ट्स ऑफ सिविलियन बैच ए 2025 हैज़ बीन अपलोडेड, वैसे ही आपको भी नज़र आएगा दैट शॉर्ट लिस्ट ऑफ सिविलियन बैच ए 2026। आपका बैच जो है ना वो 2026 का अल्फ़ा बैच है, सो वो ऐसे अपडेट होगी लाइक दिस। जैसे ये फाइनल रिजल्ट ऑफ सेलर बैच ए 2025 है, इसी तरह से आपकी भी इधर एक टैग लाइन चलेगी। दूसरा ये होगा, ये न्यूज़ एंड इवेंट्स में ये देखें, इधर भी आपका शो होगा कि फाइनल रिजल्ट ऑफ सिविलियन बैच ए 2026 हैज़ बीन अपडेटेड। सो इस तरह से इधर भी न्यूज़ एंड इवेंट्स में भी शो होगा। और थर्ड नंबर पे आपको SMS भी आएगा। उसके बाद भी हो सकता है SMS ना आए, आप इधर रिज़ल्ट चेक करो तो रिज़ल्ट आपके चेक हो जाएंगे, आपको डेट वगैरह इधर दे दी जाएगी फर्दर प्रोसेस के लिए। फर्दर प्रोसेस में क्या है, आपका मेडिकल अभी होना है, आपका टाइपिंग टेस्ट होना है, फिर आपका टाइपिंग टेस्ट के बाद इंटरव्यू होना है, पर्सनैलिटी टेस्ट होना है। सो अभी ये बड़ा एक लेंथी प्रोसेस है, आप पैनिक ना हो प्लीज़। सो अगर आप पर्सनैलिटी टेस्ट की तैयारी करना चाहते हैं, यू मे कैन कॉन्टैक्ट ऑन माई ऑफिशियल नंबर। हमारा फ्री का कोर्स होगा ये। इंटरव्यू और पर्सनैलिटी टेस्ट की तैयारी का मैं कोई भी आपसे चार्ज नहीं करूँगा, सो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। थैंक यू, अस्सलाम वालेकुम।